सो हेलो गाइस, आपका स्वागत है हमारे वीडियो में। आप देख रहे हैं मंगल टेक इंस्टॉलेशन में आपका स्वागत रहा है अभी तक। दोस्तों, आपको बताने वाला हूँ बिना टाइम वेस्ट किए कि 2 मिनट में कैसे साउंड को, कंप्यूटर वाले साउंड को कैसे डाउनलोड करें। दोस्तों, आप ये साउंड इफेक्ट चाहे जहाँ जिस वीडियो में भी प्रयोग कर सकते हैं, जैसे कमेडी वेमेडी में हो जाएगा। दोस्तों दोस्तों कि आप लोग कुछ भी कर सकते हैं। दोस्तों, आपको बिना टाइम वेस्ट के बताने वाला हूँ कि कैसे आप डाउनलोड कर सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन से। तो दोस्तों, आप बने रहिए शुरू से लेकर अंत तक ताकि आपको समझ में आए। दोस्तों, आपको यहाँ पर कुछ दिख रहा होगा, इसके रिकॉर्डिंग है मेरा, तो यहाँ पर आपको दिखा रहा हूँ। सबसे पहले आपको गूगल खोलना है। दोस्तों, गूगल खोलने के बाद आपको सर्च के आइकन पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर सर्च के आइकन पर जस्ट क्लिक करने के बाद आपको लिखना है साउंड ऑफ एक्सेल। जैसे ही साउंड लिखेंगे आपको यहाँ पर दिखेगा ऊपर वाले ऑप्शन पे, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। दोस्तों, जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा। सबसे ऊपर वाले को आप क्लिक कर सकते हैं। सबसे ऊपर वाले को क्लिक कर दें दोस्तों, कुछ आपको ऐसा दिखेगा जो कि हमारा खुल गया साउंड ऑफ टेक्स्ट है। तो आपको यहाँ पर नीचे जाना है थोड़ा, यहाँ पर टेक्स्ट वाले आइकन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने क्लिक किया, तो आप यहाँ पर कुछ भी लिख सकते हैं, जैसे कि मैं पागल हूँ। आप चाहे जितना भी ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पर आने के बाद आपको नीचे वाले भाषा पे क्लिक करना है ताकि आप लैंग्वेज चेंज कर सकते हैं। आपको हिंदी पर क्लिक करना है तो आप हिंदी देख सकते हैं। नीचे पर यहाँ पर कहाँ दिया है हिंदी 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 देख सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर हिंदी दिया तो मैं हिंदी पर क्लिक करता हूँ। तो आपको यहाँ पर सबमिट का ऑप्शन देगा नीचे, तो वहाँ पर आपको क्लिक करना है। तो दोस्तों, जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ दिख सकेगा ऐसा इंटरफेस। तो आपको प्ले का ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो आपको सुना देता हूँ। तो आप इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं। दोस्तों, मेरा डाउनलोड हो गया, तो आपको दिखाता हूँ। ये आपके डायरेक्ट प्ले स्टोर में जाएगा। वो सॉरी दोस्तों, मैंने इसको डाउनलोड कर दिया। तो आपको डाउनलोड डायरेक्ट होकर आपके फाइल मैनेजर में जाएगा। तो मैं बैक आता हूँ, आपको दिखाता हूँ फाइल मैनेजर में कहाँ आया कहाँ नहीं। दोस्तों, आप हमारे वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक बनेंगे, इसके लिए धन्यवाद। दोस्तों, मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि कहाँ पर है ये ये साउंड इफेक्ट। दोस्तों, ऑडियो वाले क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर देख सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर ऊपर ही दे चुका है कि मैं पागल हूँ, मैं पागल हूँ। ये साउंड इफेक्ट मैंने यूज किया। तो दोस्तों, आप लोग सुन सकते हैं, मैं पागल हूँ। दोस्तों, आप चाहे जितना भी कर सकते हैं, जितना भारी भी लिखेंगे, शब्द चाहे जितना भारी हो आपको ये बताएगा। आपको आपको समझ में आया तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।